माय चैनल। कैसे हो आप सब। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ विदाउट हीटिंग टूल यूज किए हुए आपको एक नया सा हेयर स्टाइल जो आप लोग कभी भी कर सकते हैं। आप लोगों को कोई हीटिंग टूल यूज नहीं करना। आप इसको बेबी कर्ल भी बोल सकते हैं या फिर क्रिम्पिंग भी बोल सकते हैं। इसको करने से आपके बालों में बहुत अच्छा सा वेव आ जाएगा, वॉल्यूम आ जाएगा। सो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे करना है। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले आपको अपने बालों को वेट कर लेना है। तो अगर आप बाथरूम में जा सकते हैं तो कर लीजिए। मैं यहाँ पे बैठी हूँ तो मैं स्प्रे बॉटल में थोड़ा सा पानी लेके और अपने बालों पे ये स्प्रे कर लूंगी। आपको बहुत सारे ऐसे छोटे छोटे रबड़ ले लेने हैं और छोटे छोटे थोड़े थोड़े सेक्शन में आपको ब्रेडिंग करनी है। बहुत टाइटली आपको करना है और वेट हेयर में ही करना है आपको। लाइक दिस पूरे बालों में आपको ऐसे ही कर लेना। आप जितने पतले करेंगे उतना अच्छा है। तो सारे बालों में सो गाइस मैंने सारे बालों में ऐसे छोटे छोटे से ब्रेडिंग्स कर लिए हैं, बहुत पतले पतले से। तो अब आपको मिलती हूँ मैं 2 घंटे के बाद। अगर आपको बहुत ज़्यादा जल्दी है,
आपको कहीं जाना है तो आप 2 घंटे पहले कीजिए, या फिर आपके पास टाइम है तो आप ओवरनाइट रखेंगे तो ज्यादा अच्छा सा रिजल्ट मिलेगा आपको। अगर आप सारी रात इसको रखते हैं तो ज्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको, बट अगर आपको जल्दी है तो आप 2 घंटे पहले भी कर सकते हैं। तो अब मैं आपको मिलती हूँ 2 घंटे के बाद। सारे ब्रीडिंग्स को खोल लूंगी। गाइस देख सकते हैं, अब मैंने अपने बाल पूरे खोल लिए हैं, सारे जितने भी मैंने ब्रीडिंग किए थे। अब देख सकते हैं जैसे हम क्रिम्पिंग करते हैं पूरा वैसे ही लुक आया है। आपके बाल में बहुत ज्यादा वॉल्यूम आ जाएगा। आपका बाल बहुत ज्यादा पतले हैं, बहुत ज्यादा घने नहीं है, तो आपको अगर वॉल्यूम चाहिए तो भी आप ये कर सकते हैं ऐसे। अगर आपको हीटिंग टूल यूज नहीं करना, हीटिंग टूल यूज नहीं भी करने चाहिए, आपके बाल बहुत ज्यादा डैमेज हो जाते हैं, तो आप ये वाला कर सकते हैं। थोड़ा सा टाइमिंग कंज्यूमिंग है, बट आप अगर अपने बालों को सेफ रखना चाहते हैं तो ये कर सकते हैं। ऐसे करके आप बहुत सारा हेयर स्टाइल भी कर सकते हैं, अलग अलग डिफरेंट हेयर स्टाइल कर सकते हैं इसमें। सो गाइस यही थी आज की वीडियो मेरी। तो अगर आप लोगों को पसंद आया हो, हेल्पफुल लगा हो, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा, लाइक कमेंट एंड शेयर कीजिएगा। अब मैं आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय गाइस।